हेलो दोस्तों, मैं दिव्या और हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी मार्केट में मटर बहुत ही अच्छे आ रहे हैं और मटर खाना किसको नहीं पसंद। तो आज हम बनाने वाले हैं मेथी मटर मलाई। इसमें मटर और मेथी के साथ मलाई डाली जाती है जो कि इसके स्वाद को और भी ज़्यादा बढ़ा देती है। तो चलिए मेथी मटर मलाई बनाना शुरू करते हैं। मटर की रेसिपी है दोस्तों, इसलिए सबसे पहले हम मटर को उबाल लेते हैं। यहाँ मैंने 1.5 गिलास पानी लिया है और 1.5 गिलास पानी में यहाँ मैंने 1.5 कप से थोड़ा सा ज़्यादा मटर लिया है। ढक्कन बंद कर दें दोस्तों और 3 से 4 मिनट होने के बाद आप इसे चेक कर लें। इसे हम दबा के देखेंगे। मटर हल्के हाथों से भी दबाने से दब रहे हैं, मटर पक चुके हैं। मैंने गैस बंद कर दिया है और इसे हम डालेंगे ठंडे पानी में। ठंडे पानी में मटर डालने से मटर हरे रहेंगे और सिकुड़ेंगे नहीं। अब हम इसे फ्राई करने की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने एक कढ़ाई रख दिया है, कढ़ाई गर्म हो गई है। मैं इसमें डालूंगी 2 से 3 चम्मच तेल। हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, 4 लहसुन की कलियां और 5 काजू। यहाँ मैंने 2 इलायची भी डाला हुआ है, अगर आप चाहें तो इसे बाद में भी डाल सकते हैं। हमें इसे हल्के गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। ये हल्के गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे 2 कटे हुए टमाटर। ढक्कन बंद कर देते हैं दोस्तों और इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं। 2-3 मिनट के बाद आप इसे ढक्कन खोलकर चेक कर लें। टमाटर पक चुके हैं दोस्तों, इसे हमें पीसना है। जब टमाटर ठंडे हो जाएं तभी आप इसे पीसें। यहाँ मैंने कढ़ाई को फिर से धोकर रख लिया है। कढ़ाई हो गई है गरम। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच तेल। अब हमें मेथी को भूनना है। यहाँ मैंने जितना मटर लिया था उतनी क्वांटिटी में मेथी लिया है। मेथी भून चुके हैं, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। मेथी को निकालकर मैंने उसी कढ़ाई को फिर से रख दिया है। कढ़ाई गरम हो गई है, इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच तेल, आधा चम्मच जीरा। जीरा तड़क जाने पर पिसी हुई टमाटर और काजू को हम इसमें डाल देते हैं। थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए यहाँ हम डालेंगे कुछ मसाले। यहाँ हमने लिया है आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच अमचूर पाउडर, 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच शक्कर और इसे मिला लेते हैं। साथ ही यहाँ मैंने मेथी और मटर को भी डाल दिया है। अगर आप तीखा खाना चाहते हैं तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हमें इसमें डालना है 1 कप दूध। इसके लिए मैंने गैस को बंद कर दिया है जिससे कि दूध ना फटे। थोड़ा सा सब्जी लेकर हम इसे दूध में डाल देंगे, जिससे कि दूध फटने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। इसे अच्छे से मिला लें और डाल दें। मेथी और मटर से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। अब हम इसमें डालेंगे मलाई। हाँ, मैंने घर की फ्रेश मलाई यूज़ किया है। इसे हम डालेंगे 3 चम्मच और अच्छे से मिला लेंगे। इसमें मैं डाल दूंगी थोड़ा सा गरम मसाला। मेथी मटर मलाई बनकर तैयार है। इसे मैंने मलाई से गार्निश कर दिया है। ठंडी की मौसम जाने के पहले आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें और घर में सबको खिलाएं। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी कुकिंग।